अरे मोटू, पतलू और झटका राम, जो भी इस ब्लैक एनिमल का सही नाम बताएगा उसे लॉलीपॉप मिलेगा। चलो मोटू, सबसे पहले तुम बताओ इस ब्लैक एनिमल का क्या नाम है। अरे इसका नाम तो हाथी है। अरे नहीं, गलत। झटका राम, चलो अब तुम बताओ इस ब्लैक एनिमल का क्या नाम है। उड़ी बाबा, इसका नाम तो शेर है। अरे नहीं, गलत जवाब। अरे पतलू, अब चलो तुम बताओ इस ब्लैक एनिमल का क्या नाम है। दादाजी, इस ब्लैक एनिमल का नाम तो हिरन है। अरे सही जवाब, ये लो लॉलीपॉप।